জেগাৰে অৰুণাচল হওক অসমৰ তাৰ এডভকেটছ কেইজনে মোক বহুত সহায় কৰিছে। এইচ আৰ এল এন আৰু তাৰ মানুহখিনিও বহুত ছাপৰ্টিভ আছিলে, সেইকাৰণে ভাল লাগিছে। ধন্যবাদ, থেংক ইউ। ধন্যবাদ। মই অংকুমান আৰ্ট আছে, অংকুমান আৰ্টৰ লগতো কথা পাতিম, কিন্তু এই মুহূৰ্তত দেখুৱাইছোঁ যে অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ এই মুহূৰ্তত यह लाइव जो रिसेप्शन चल रहा है जो गुमतो, और ये असम का जो बाउंड्री है आप देख सकते हैं, जो नीलम जो महंतो है यहाँ को, यहाँ पर जो है असम के बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन ऐसे आए हैं जो उसको जो है यहाँ पर रिसेप्शन जो है चल रहा है आप देख सकते हैं। और आज हम लोग लगभग बहुत सारे असम के जो ऑर्गेनाइजेशन उनसे हमने बात किया, उनका एक ही यही कहना है कि जो नीलम महंतो जो है असम का बहुत एक फेमस आर्टिस्ट है, इसीलिए उनको मतलब उनका एक जो बनता है कि उनके लिए मतलब जो अरुणाचल प्रदेश का जो न्यायी जो व्यवस्था है उनको जो है आज यहाँ मतलब दिया है, इसको लेकर के असम के जो जितने भी ऑर्गेनाइजेशन उनका कहना यही है कि मतलब जो नीलम महंतो को मतलब छोड़ा गया है ये न्यायी चीज़ को, जस्टिस को ये लोग जो है मानता है। अभी लाइव जो है आप जैसे कि देख सकते हैं ये गुमतो हठाते हो जाए, काम हठाते हो जाए जी पारि भाई चेस्ा कर নাই নাই একদম ভাল পরবর্তী অলপ ইটানগর কাম করি অলপ তেখেতসকলের কালচার নেচার আর দর্শক দেখাচ্ছে এইবোৰ ওপৰ অলপ ছবি আঁকিম, গোটেই টীম আহি আছে। হয়, ইতিমধ্যে আপুনি মুক্তি পালে, আমি পোনপটীয়া সম্প্ৰচাৰত আছোঁ, প্ৰথম প্ৰতিক্ৰিয়া আপোনাৰ কি হ'ব? ভাল লাগিছে, সকলোৰে সঁহাৰি দেখি আৰু ভাল লাগিছে, খুব ভাল লাগিছে, সকলোৰে ভাল লাগিছে। আৰু এইকেইদিনৰ আপোনাৰ অভিজ্ঞতা সম্পৰ্কে অকণমান কওক, আৰক্ষীৰ জিম্মাত থাকিলে এজন শিল্পী আৰক্ষীৰ জিম্মাত থকাটো অতি ডাঙৰ কথা, মানে গণতন্ত্ৰই বৰ্তমান গণতন্ত্ৰ আৰক্ষীৰ স্বাধীনতা কাঢ়ি নিছে নেকি? তেখেতসকলে বুজি পায় কথাবোৰ, কিন্তু কিছুমান নিয়মৰ কাৰণে, কিছুমান প্ৰটকল বা চৰকাৰৰ, আমি দেখিবলৈ পাইছিলোঁ আপোনাক গ্ৰেপ্তাৰ কৰাৰ পিছত সৰ্বত্ৰ প্ৰতিক্ৰিয়া সৃষ্টি হৈছিলে, বিশেষকৈ অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ, কৃষক মুক্তি সংগ্ৰাম সমিতি, অসম অধিবক্তা সমাজ, সকলোৱে প্ৰতিক্ৰিয়া ব্যক্ত কৰিছিলে, সকলোৱে আপোনাক সমৰ্থন কৰিছিলে, তেওঁলোকক কি ক'ব? বহুত বহুত ধন্যবাদ, আৰু মই সদায় আছোঁ, সদায় কাম কৰি যাম মানুহৰ কাৰণে, আঁকি যাম। এটা কথা সুধোঁ, সৰ্বত্ৰ চৰ্চা হৈছে, আপুনি অৰুণাচললৈ নিজে গৈছিল নে আপোনাক কোনোবাই লৈ যোৱা হৈছিলে? আচলতে অৰুণাচলত মোৰ তিনি জেগাত প্ৰজেক্ট আছিলে, মানে প্ৰজেক্ট মানে তেনেকুৱা নহয়, মই প্ৰথমতে আচলতে মোক এটা ফ্ৰাইডে ফৰ ফিউচাৰ বুলি এটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, তেখেতসকলে ক্লাইমেট ষ্ট্ৰাইক বুলি এটা অনুষ্ঠান কৰিছিলে, মানে ক্লাইমেট কনজাৰ্ভেশ্যনৰ ওপৰত কিছুমান মানুহক এৱেৰনেছ আনিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছিলে, তাত নেচাৰ কনজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে। আৰু তাত মোৰ এখন পেইণ্টিং তেখেতসকলে পষ্টাৰত ব্যৱহাৰ কৰিবৰ কাৰণে প্ৰথমতে মোক খুজিছিলে, আৰু যেতিয়া মই চালোঁ কথাটো কি, তেখেতসকলে মোক পষ্টাৰবোৰ শ্বেয়াৰ কৰিলে, এনেকুৱা কথাবোৰ মটিভবোৰ শ্বেয়াৰ কৰিলে, তেতিয়া মই ক'লোঁ যে আপোনালোকে এইটো লোক ঠিকে আছে, মই গৈ আছোঁ। আৰু সেইদিনা মই আচলতে লখিমপুৰ অহা কথা হ'লোঁ, গুৱাহাটীত আছিলোঁ, মিলি গ'ল, ওচৰতে হয়, মই কৈছোঁ মই গৈ আহিম, মই কিবা ডাকি থৈ আহিম, মানে আপুনি ইচ্ছা কৰিছিলে নিজে? হয়, আমাৰ বন্ধু হয় তেখেতসকল, আগৰ পৰা চিনাকি। নো মোৰ ডেম বুলি আপুনি চয়চা লিখিছিলে নে আপোনাক কোনোবাই লিখাইছিলে? নো মোৰ ডেমৰ কথাটো বাৰু এতিয়া নাপাতোঁ, এতিয়া মই সেই বিষয়ে ক'ব পৰা অৱস্থাত নাই, আৰু সেইটো আচলতে এটা সেইটো বেলেগ কথা। এনেই মই আঁকিব গৈছিলোঁ, তাৰ ডি চি অফিচত পেইণ্টিং এটাও কৰি আহিছোঁ, তো সেয়া সেইটো সেইকেইটা আৰু এটা ৰয়িঙত আছিলে, আৰু এটা সদিয়াত একে সেই ক্লাইমেটৰ ওপৰত কিছুমান মেছেজ দিব লাগিছিল। এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা সোধো, আপুনি নিজকে অপৰাধ কৰিছোঁ বুলি ভাবে নেকি, যিহেতু আপোনাক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছিলে, কি ভাবে? নাই, অপৰাধটো নাই কৰা বাৰু, অপৰাধ নাই কৰা, জি এছ এছ ভালেই হৈছে। আৰু ধৰক ভৱিষ্যত কি হ'ব আপোনাৰ পৰিকল্পনা, ইয়াৰ পিছত কেনেদৰে আৰু আপোনাৰ যিখন শিল্পীময় জীৱন কেনেদৰে আগুৱাই যাব? ইয়াৰ পিছত অতি সোনকালে আমি অলপ অৰুণাচলত কাম কৰিম, ইটানগৰত কাম কৰিম,
বেলেগ বেলেগ কিছুমান ৱালত বা জেগাত ভাল তেখেতসকলৰ কালচাৰৰ ওপৰত তেখেতসকলৰ বা আমাৰ ইউনিটি এটা আমাৰ মেছেজ এটা লাগে দিব লাগে আচলতে ইউনিটি মেছেজ এটা যিটো আগৰ পৰা এটা গেপ হৈ আছে অৰুণাচল আৰু অসম যিমান আমি ওচৰৰ মানুহ আমি অৰুণাচল আৰু লখিমপুৰ ইমান ওচৰৰ তথাপিও আমাৰ সেই একতাটো কম কম এটা অনুভৱ মোৰ হৈছে আৰু সেইটো হ'ব নালাগে কেতিয়াও সেইটো আমি গ্ৰেপ্তাৰৰ পিছত যেনেদৰে বহুত জাতীয় সংগঠন আছে সদায় আমি জাতীয় সংগঠনৰ দাবী প্ৰতিবাদ দেখি থাকোঁ সকলোৱে কিন্তু সমস্যাৰে প্ৰতিবাদ নকৰিলে সেই কথাটো আপুনি মই সকলোৱে দেখি আছোঁ কিবা মনত আক্ষেপ থাকি যাব নেকি নাই মই এই বিষয়ে এতিয়া ওলাই আহিছোঁ মই গম পাম এতিয়া কি কি হৈছিলে কি কি নাই তাৰ ওপৰত কিবা এটা লিখিম মই নিজে ভালকে চাই মেলি চাই চিতি হয় যি কেইঘণ্টা থাকিলে অৰুণাচল আৰক্ষীৰ কবলত আপোনাৰ চমুকে আপোনাৰ অভিজ্ঞতাৰ বিষয়ে অকণমান কওক লকাৰ ভিতৰত ভাল লাগিলে বন্ধুকেইজনমান পালোঁ পাঁচজন নতুন তেখেতসকলেও ভাল ভাল খানা আহিছিলে ট্ৰেডিশ্যনেল ফুড আহিছে তেখেতসকলৰ মানে ব্যৱহাৰ ভাল লাগিলে চিনাকি হ'ল এতিয়া তেখেতসকল যেতিয়া ওলাব বোলে পাৰ্টি দিব বুলি কৈছে আমি মিলি একেলগে পাৰ্টি কৰিম ডিজে পাৰ্টি কৰিব বুলি মানে বন্ধু লগ পালে হয় হয় এই আছিলে নীলিম মহন্তৰ প্ৰথম जो सरकार को विरोध करने के लिए जो जैसे कि आपको ये बोला जा रहा है कि मतलब डैम जो नो मोर डैम अरुणाचल प्रदेश जिसे लिखा गया है लेकिन सरकार को भी विरोध करने का जो पेंटिंग पे एक जरिया होता है ये डेमोक्रेसी राइट होता है लेकिन आपको ऐसे लग रहा है कि दो दिन के जो आपने जो मतलब जेल में जैसे आपको रखा गया आपको प्रेशर थोड़ा कहीं से आया है कि मतलब आपने किया है या फिर आपको इसको कबूलना पड़ेगा गवर्नमेंट की तरफ से या फिर पुलिस की तरफ कुछ प्रेशर ऐसा कुछ नहीं है सब ठीक है हम लोग कानूनी तरीके से सब कुछ हो रहा है जी और बहुत अच्छा ही हो रहा है जो हो रहा है कुछ ऐसा कुछ नहीं है जी कुछ तो इसको लेकर के जो नो मोर डैम्स आपने लिखा हुआ ऐसे आपने तो कुछ स्वीकार किया है लेकिन अरुणाचल के लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहता है क्योंकि आपने जो आपको लिखा है ऐसे खबर मिलने के बाद अरुणाचल और असम के बीच भी थोड़ा से रहा है कि मतलब अरुणाचल का एक सेंटिमेंट था कि जो बहुत सुंदर पेंटिंग में आपने ऐसे किया है तो ऐसे में आप अरुणाचल के लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं नहीं इस बारे में मैं बताऊंगा एक अपना खुद एक वीडियो बना के मेरा सोशल मीडिया में मैसेज दूंगा लेकिन अभी मैं कुछ नहीं बोल सकता इस बारे में और जल्द ही मिलेंगे आप लोग अरुणाचल में फिर मैं काम भी करूंगा तो अभी आप इसे सुनने में आ रहा है क्योंकि आप आज मैं लगभग मैं लखीमपुर का सभी जगह दौरा किया हूँ जहाँ जहाँ आपने पेंटिंग किया हुआ है मैं सब जगह देखा हूँ तो आपने बहुत खूबसूरत से बनाया हुआ है लेकिन ऐसे आपको नहीं लगता है कि आपने एक अचानक में जो गलत काम किया तो उसमें आपका जो जिंदगी का जो कमाई है ऐसे चला गया आपको क्या लगता है इसको लेकर के ऐसा गलत काम मतलब कुछ नहीं किया जी जी सब सही चल रहा है अभी भी आपका एडवोकेट का यही कहना है कि जो आपको आपके ऊपर जो सेक्शन लगाया गया था ये जो है पुलिस वालों ने गलत डाला हाँ हाँ तो इसके विषय में आपका क्या राय है तो वो उसके बारे में मुझे लॉ के बारे में उतना पता नहीं है जी जी तो देखेगा वो लोग क्या होगा जी जी तो आखिर में आप अरुणाचल के लोगों को क्या मैसेज देना चाहता है यूनिटी का मैसेज दूंगा हमेशा हम लोग ब्रदर्स एंड वी आर ऑल ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वी हैव टू बी टुगेदर वी विल वर्क टुगेदर एंड इन फ्यूचर We'll see you all. We love you. चलिए ये था जो अभी नीलम महंतो इनका जो है अभी यहाँ पर रिसेप्शन जो चल रहा है क्योंकि यही है क्योंकि अभी लगभग हम लोगों ने आज लखीमपुर के मैक्सिमम जगह में हम लोग गया है और उसमें जो है जितना भी जो संगठन उनका यही कहना है कि जो मतलब नीलम महंतो जो है असम का एक जो है फेमस आर्टिस्ट है उनको जो है अचानक उठा के ले जाना इसको लेकर के ये लोग दुखी है लेकिन ये लोग जो ये भी मान रहा है कि जो न्याय व्यवस्था है जो जस्टिस है जो आज उसको दिया है इसको लेकर के ये लोग का मानना यही है कि मतलब जो जस्टिस दिया है उसको वो लोग मानते हैं और इस बीच को ये चीज़ को हमेशा ध्यान देना है कि इसमें अरुणाचल असम कहने का कोई बात नहीं है इसको लेकर के अरुणाचल असम का जो भाईचारा है वो है रहना है ऐसे उनका भी मैसेज है और ये है कि जो यूनिटी जो है हमेशा होना ऐसे नीलम महंतो का कहना है जहाँ से हम लोग ये रिपोर्टिंग करें आप देख सकते हैं ये जो है गुमतो चेक पोस्ट है यहाँ पर अभी वहाँ से उनको जो है रिलीज किया गया था तो आज उनका जो यहाँ पर रिसेप्शन चल रहा है अब देख सकते हैं मैं कैमरा पर्सन से कहूँगा यहाँ पर जो है परिवार वाला यहाँ पर सभी लोग हैं तो मैं इनका माँ से भी थोड़ा कुछ बातें से पूछूंगा मम्मी आप मतलब आप उनके पिताजी अपनी माँ से अपने मतलब इतिहास की भाभी से अपने लोग मैंने अपना लोरा तो उलाई गोल तो आप मैसेज की दी पारे अरुणाचल के लोगों को বহুত ভাল পাইছোঁ বহুত ধন্যবাদ বহুত ভাল লাগিলে ল'ৰাক যে নিৰাপদে ৰক্ষা কৰি উলিয়াই দিলে খুব ভাল পালোঁ জিতনা জো জো এডভোকেট হে জো তাৰ কাৰণ যিনে এডভোকেট যিনে কাম কৰিছে তাকে আপুনি কি মেছেজ দিব
দূরাকরণ যুন্তু এডভোকেট লারিছিলে নীলম কারণে তাকে আপনি কি মেসেজ দিব তেওঁক ধন্যবাদ জানাইছো তেওঁ সকলোবিলাক কাম সুচাৰুৰূপে কৰি জি লড়াক মুক্ত কৰি দিলে ভাল লাগিলে আপনি ইয়া ভাল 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 আছে পুরা ভাল আছে পুরা ভাল चलिए ये तो ये था जो नीलम महतो का जो मम्मी है ये मतलब हिंदी में बोलना नहीं आ रहा है लेकिन वो बहुत खुशी है क्योंकि ये हर माँ का एक बंदा है कि जब अपना बेटा जो है किसी कारण से मतलब गलत करो या फिर सही काम करो लेकिन कुछ ऐसे होता है तो माँ का दुखी होना बहुत जायज है क्योंकि आज उनका माँ जो है खुद यहाँ पर दिन भर यहीं पर रहे थे तो उनका बेटा आज रिलीज हुआ है इसको लेकर ये बहुत खुश है लेकिन आपको बता दूँ ये हिंदी बोलना नहीं आता तो मैंने भी कोशिश किया कि उनको असमिस में बात करने के लिए ये था और ये बहुत अच्छी बात है कि आज हम लोग यहाँ पर घूमते गए चेक पोस्ट में है और हम इस चीज़ को लाइव आप लोग तक हम लोग पहुंचा रहे हैं और ये उनकी मम्मी है जो बहुत खुशी है तो हम बहुत बहुत धन्यवाद चलिए ये था तो हम लोग कोशिश करेंगे और ये आप और ये मतलब और कुछ मतलब जैसे क्योंकि आप ऐसे लग रहे क्योंकि आप एक मैसेज मतलब साफ मैसेज एक अरुणाचल के लोगों के लिए मतलब क्योंकि आप दो दिन रहे क्योंकि शायद ऐसे हो सकता है कि अरुणाचल में आप पहली बार आया होगा लेकिन आपने बताया कि डीसी में भी ऑफिस में भी आप काम कर रहे हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि आपका मम्मी जो है दिन भर आपके साथ आपके लिए मतलब काम किया और अभी भी मम्मी साथ में है क्योंकि दुनिया में हर किसी के लिए माँ जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसको लेकर के मतलब आप जितना जो एडवोकेट आपके लिए जो काम किया है आपको रिलीज करने के लिए उन लोगों को तमाम अरुणाचल के लोगों को भी आप क्या संदेश देना चाहते आई थिंक एवरी वन और जो ह्यूमन राइट लॉ नेटवर्किंग का जो मेंबर्स है FFA का मेंबर्स बाकी जितना ऑल द वेल विशर्स एंड ऑल द पब्लिक हु हैव सपोर्टेड आई एम थैंकिंग एवरी वन सो बहुत अच्छा लगा और भी फ्यूचर में बहुत काम करेंगे एक साथ हाँ वही हमको मिल के रहना चाहिए वी हैव टू बी यूनाइटेड वही मैसेज है हमेशा तो अभी एक कोर्ट का जो मतलब रिजल्ट था उसमें एक ये था कि मतलब आपको 10 दिन के अंदर में जो है ये पेंटिंग को फिर से बना दिया जाना है तो इसको लेकर के आपका आगे का क्या सोच है हाँ वो तो करना कर लूँगा वो अच्छा बात है और वही नहीं और भी बहुत सारा पेंटिंग आएगा अभी ईटानगर में विल चेंज ईटानगर जी जी विथ पेंटिंग्स मतलब एक ऐसे खबर मिला था कि आपको अरुणाचल के जो मतलब कुछ एक्टिविस्ट लोगों ने बुलाया था ये कहाँ तक सच है नितिन जी They are my friends and call me for a good cause. जी जी and even I believe in the same ideology. जी जी so I've been there and I did a painting on the DC office. You can check. तो अभी आप उसको अगर rowing भी जा रहे हैं? हाँ, I am going to rowing in few days. I'll take some rest home. चलिए. Then again we'll be in rowing and we'll make some painting on nature conservation and things like that. चलिए नीलम हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया फिर मिलेंगे कभी और चलिए तो ये था नीलम क्योंकि उनका यही कहना है कि वो जो है एक आर्टिस्ट है इसलिए उनका हमेशा यही कोशिश रहता है कि जो आर्टिस्ट करके लोगों को मतलब लोगों का जो है चीज़ को करना लेकिन वो सच में ये बता रहे क्योंकि हमने उनको ये भी सवाल किया कि आपको इस दौरान जो है पुलिस की तरफ से कुछ प्रेशर ऐसे दिया या फिर सरकार की तरफ से उनका सीधा यही है कि कहीं से भी कुछ प्रेशर नहीं है इन्होंने जो काम किया है वो खुद मतलब जो उनके पेरेंट्स के साथ मिलकर किया हुआ है लेकिन इस चीज़ को भी जैसे जस्टिस उनको दिया गया उनको जिस तौर पर उसको रिहा किया गया है उसको लेकर के जो कोर्ट का ऑर्डर है उनको मानते हुए उनको जो है आगे ले चलेंगे उनका बाद उसके बाद हम भी ये चाहते हैं कि उनका जो पेंटिंग है बहुत बेहतरीन पेंटिंग है और आगे भविष्य में भी ऐसे करेंगे हम ये भी उम्मीद करते हैं लेकिन ये गलत काम को छोड़ते हुए अच्छा काम के लिए वो आगे करेंगे हम ऐसे उम्मीद करते हैं जहाँ से हम लोग लाइव रिपोर्टिंग कर रहे हैं ये जो है गुमतो चेक पोस्ट है हमने दिन भर से कल से हम इस न्यूज़ के पीछे हम लोग पढ़ रहे हैं लेकिन यहाँ पर एक निशान ये छोड़ गया है कि क्योंकि सवाल जायज है कि एक सवाल ये है कि क्या असम के आज हम लखीमपुर जितने जगह घूमे हम लोगों ने बहुत सारे वीडियो बनाए उनका यही एक कहना है कि अरुणाचल में जो डैम बनता है इसका अगेंस्ट में है बहुत सारे लोगों ने कहा है हम बहुत जल्द इस चीज़ को भी आपके सामने लाने वाले हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों का यही कहना है कि डैम के अगेंस्ट में है तो इसको लेकर के ये भी एक सोचा जा सकता है कि क्या ये जो है
एंटी डैम का जो चीज़ है उसको हवा देने की कोशिश की गई थी, इन चीज़ों को भी जानना जरूरी है। यहाँ पर सरकार के आंखें को भी खोलना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर साफ ये बताया जा रहा है कि ये एंटी डैम एक समय में चलता था, लेकिन उसका जो है क्या ये हवा देने का काम करेगा, ये अपने आप में एक सवाल या निशान छोड़ता है। लेकिन आने वाला समय में इसको लेकर के क्या होने वाला है, नहीं होने वाला, इन चीज़ों को अरुण भूमि कोशिश करेंगे कि हम दिखाएंगे। लेकिन जितने भी जो लोग लाइव देख रहे हैं, हमारा कोशिश यही था कि नीलम महंतो और उसके बाद जो ईवो मिली है जिसको आज रिलीज किया गया यानी रिहा किया गया, उसको लेकर के आप तक रिपोर्टिंग पहुंचाना था। लेकिन आपने सुना कि उनका यह मकसद बिल्कुल भी नहीं है कि अरुणाचल और असम के जो भाईचारा को तोड़ना, इनका मकसद ये नहीं है। हाँ, हो सकता है कि उन्होंने गलती किया, उनको एक्सेप्ट भी करता है, लेकिन जैसे कोर्ट का जो डायरेक्शन है उस चीज़ को वो पालन करेंगे और अरुणाचल और असम के यूनिटी के लिए हमेशा काम करेंगे, ऐसे नीलम महंतो का कहना है। ये हम रिपोर्टिंग कर रहे हैं गमतो से, और आप देखते रहिए अरुण भूमि, बने रहिए अरुण भूमि। हमारा कोशिश है आप तक सही और सटीक खबर पहुंचाना, और अलग खबरों के साथ हम हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार। हमारा भी नमस्कार।